तो हाय गाइज, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो दोस्तों यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। गाइज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप 2023 में आप रेडमी फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों यदि आप रेडमी का कोई भी फ़ोन यूज़ करते हो तो आपको इस वीडियो को कंप्लीट देखना। मैं आपको इस वीडियो में 3 ऐसे सेटिंग बताऊँगा जिसको आपको करना है। उसके बाद आप 2023 में अपनी रेडमी फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा लेंगे। आपका स्पीकर फटा हो चाहे आपका रेडमी फ़ोन का आवाज़ कितना भी स्लो दे रहा होगा, बस मैं आपको 3 सेटिंग बताऊंगा, उसको आपको अपन फ़ोन में अप्लाई करना है। उसके बाद आपका रेडमी फ़ोन का आवाज़ बहुत ही तेज़ हो जाएगा। तो यदि आप भी जानना चाहते हो वो कौन सा सेटिंग है तो आपको इस वीडियो को कंप्लीट देखना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो चलिए गाइस मैं आपको सेटिंग को बताता हूँ। इसके लिए आपको आना अपने फ़ोन के सेटिंग में। फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद सबसे पहला सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर आपको सर्च में लिखना मोनो ऑडियो। तो चलिए मोनो ऑडियो हम लिख देते हैं। बगल में स्क्रीन पर आप देख सकते हैं मोनो ऑडियो कैसा लिखाया जाता है। देन इसको लिखने के बाद इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मोनो ऑडियो बंद होगा। इससे गाइस रेडमी फ़ोन का आवाज़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो इससे आपको मोनो ऑडियो को ऑन कर देना है। यहाँ पर नीचे देख सकते हो आवाज़ बढ़ाने के लिए सेटिंग दिया होता है, तो फर्स्ट सेटिंग आपको इनेबल कर देना। इससे आपका आवाज़ बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो आपको पहला सेटिंग करने के बाद अब आपको बैक आना है। तो गाइस अब आपको आना अपन फ़ोन के साउंड एंड वाइब्रेशन में। लास्ट वाला सेटिंग मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है। तो आपको यहाँ पर आपको मीडिया को रिंगटोन, नोटिफिकेशन, अलार्म सभी को फुल कर देना। इससे भी आवाज़ स्लो हो जाता है या कम रहता है मीडिया, तो इससे आपको फुल कर देना। इसको फुल करने के बाद अब आपको बैक आना। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग गाइस मैं आपको बताता हूँ। अब आपको सर्च में लिखना है डेवलपर ऑप्शन। डेवलपर ऑप्शन आपके फ़ोन के एडिशनल सेटिंग में होता है, तो आप वहाँ चल जाइएगा, डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा। डेवलपर ऑप्शन में आने के बाद आपको अपने फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन को इनेबल कर लेना है। उसके बाद आपको स्लाइड करके थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम चाहे डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम लिखा होगा, यह आपके फ़ोन में बंद होगा। तो इसे आपको डेफिनेटली ऑन कर देना है। यह रेडमी फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाने के लिए सेटिंग दिया होता है, लेकिन किसी को पता नहीं होता। तो इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका 2023 में रेडमी फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। आपका स्पीकर फटा हो चाहे कितना भी स्लो आवाज़ दे रहा होगा, ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप रेडमी फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों यदि आप 2023 में रेडमी फ़ोन को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो मैंने उस पर भी वीडियो बनाया है, आई कार्ड एंड स्क्रीन पर दे दूंगा, जाके देख सकते हैं। तो ऐसे इन्फॉर्मेशन और नॉलेजेबल वीडियो को मेरे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब जरूर करिएगा गाइस। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।